विन विन शंकर। तो हम लोग को पहाड़ में जो है ऐसे बड़े से में थोड़ा डर लगता है। ये सब जब पहाड़ ये सब पहाड़ जो पहचान से गिर भी सकता है मैंने गाँव में। अगर ये पहाड़ गांव में गिरेगा तो ये घर सर बड़ा ले जाएगा, बचेगा नहीं। और वैसे भी वो भैया का घर तो और भी पहाड़ में है, वो कम में है, और चढ़ाई में है ये घर। जब तो एक तो पत्थर गिरने से भी घर में लगने से और ही रिक्स है।